फ्रेंड्स, आज हम गुड़ के लड्डू बनाएंगे। गुड़ के लड्डू बनाने के लिए हमने यहाँ बूंदी लिए है। 200 ग्राम बेसन का बूंदी है। इसे आप घर में भी बना सकते हैं और मार्केट में भी ये आसानी से मिल जाता है। तो हमें गुड़ भी हमने 200 ग्राम लिए है और 200 ग्राम बूंदी लिए है। तो गुड़ के लड्डू हम बनाते हैं। कढ़ाई में आधा कप पानी डालेंगे और गुड़ को भी डाल देते हैं। इसको अच्छे से मेल्ट करना है और इसको एक चाशनी का तार बनाना है। देखिए ये पानी में जमने लगा है। इससे पता चलता है हमारा चाशनी तैयार है। अब हम इसको ठंडा करके छान लेंगे। गैस ऑफ कर देते हैं और इसको थोड़ा ठंडा होने के बाद हम छान लेंगे। गुड़ को हमने छान लिए हैं और अब हम इसे फिर से कढ़ाई में डाल देते हैं ताकि ये जल्दी से ठंडा हो जाए। गुड़ हमारा ठंडा हो गया और हल्का गर्म है, एकदम ठंडा नहीं करना है। और अब हम बूंदी को इसमें मिलाएंगे। अब हम थोड़ा हाथ में पानी लेंगे और इसको लड्डू बनाएंगे। बाइंडिंग को अच्छे से दबाकर बनाना है। आप जिस साइज का चाहे बना सकते हैं, बड़े भी बना सकते हैं, छोटे साइज के भी बना सकते हैं। हमारा गुड़ का लड्डू तैयार है। इस तरह से गुड़ का लड्डू आप भी बनाइए, खाइए और अपना अनुभव मेरे साथ शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें।